Students, whatever homework is given to you, you have to submit it on the very next day between 8 a.m. to 1 p.m. to the given WhatsApp number, and it is compulsory to submit your homework as your attendance will be marked on the basis of your submission. Hello students, in the previous video, we have understood exercise 2.2. Now, in this video, we will understand exercise 2.3. Let's start with exercise 2.3. Question number 1. Anju bought 2 ribbons. Anju ne 2 ribbons kharide. Bought matlab kharide. One of the ribbon was 4 meter 25 centimeter. Aur jo first ribbon ki uski length kitni thi? 4 meter 25 centimeter ki thi. And the other was 2 meter 17 centimeter. और जो दूसरी रिबन थी वो कितनी लेंथ की थी? 2 meter 17 centimeter. What was the total length of both the ribbons? अब हमें देखना है कि दोनों जो रिबन है उनकी लेंथ कितनी है, तो हम इसमें ऐड करेंगे लेंथ ऑफ फर्स्ट रिबन कितनी लेंथ थी 4 meter और 25 centimeter. Length of second ribbon (2 meter 17 centimeter). Now we will add these numbers. हम right side से start करेंगे. 5 plus 7 is equal to 12. So we will write here 2 and carry over 1 here. Now we will add these numbers. 1 plus 2 is equal to 3. 3 plus 1 is equal to 4. So we will write here 4. Now in the meter column, we will add these numbers 4 and 2. 4 plus 2 is equal to 6. So we will write here 6. So the total length of both ribbons is 6 meter 42 centimeter. So the answer is 6 meter 42 centimeter. Question number 2. A rope was 60 centimeter long. Rope जो थी उसकी length कितनी थी? 60 centimeter. Out of this 27 सेंटीमीटर was cut. और ये 60 सेंटीमीटर में से 27 सेंटीमीटर कट किया. What length of rope was left behind? अब हमें देखना है उस रोप की लेंथ अभी कितनी बची है. हम इसमें सब्ट्रैक्ट करेंगे. टोटल लेंथ ऑफ रोप कितनी थी? टोटल लेंथ 60 सेंटीमीटर. लेंथ ऑफ रोप कट कितनी कट की हमने? 27 सेंटीमीटर. नाउ वी विल सब्ट्रैक्ट दीज नंबर्स. हम जीरो में से कोई भी नंबर माइनस नहीं कर सकते हैं, इसलिए हम 6 में से 1 नंबर बोरो करेंगे. सो 6 बिकम्स 5 एंड 0 बिकम्स 10. 10 माइनस 7 इज इक्वल टू 3. सो वी विल राइट हियर 3. 5 माइनस 2 इज इक्वल टू 3. सो वी विल राइट हियर 3. सो द लेंथ ऑफ रोप लेफ्ट बिहाइंड is 33 centimeter. So the answer is 33 centimeter. So we will write here 33. Question number 3. A baby giraffe was 42 centimeter tall. Baby giraffe जो है वो 42 centimeter tall है. Whereas mummy giraffe was 100 centimeter tall. और जो mummy giraffe है वो 100 सेंटीमीटर टॉल है. हाउ मच
shorter was the baby giraffe. अब हमें देखना है बेबी जिराफ है, बेबी जिराफ जो है वो मम्मी जिराफ से कितना छोटा है, तो हम सब्ट्रैक्ट करेंगे और सब्ट्रैक्शन में हम हमेशा बड़ा नंबर ऊपर लिखते हैं और छोटा नंबर नीचे लिखते हैं. सो तो हम पहले मम्मी जिराफ की हाइट लिखेंगे, हाइट ऑफ मम्मी जिराफ कितनी हाइट थी 100 सेंटीमीटर. सो वी विल राइट हियर 100. नाउ हाइट ऑफ बेबी जिराफ, बेबी जिराफ की कितनी हाइट थी 42 सेंटीमीटर. सो वी विल राइट हियर 42. अब हम इन नंबर्स को माइनस करेंगे. सो यहाँ जीरो है तो हम जीरो में से टू माइनस नहीं कर सकते हैं, इसलिए हम बोरो करेंगे. यहाँ पर भी जीरो है तो हम वन से बोरो करेंगे. सो वन बिकम्स जीरो एंड जीरो बिकम्स टेन. अब हम टेन में से वन नंबर बोरो करेंगे. सो टेन बिकम्स नाइन एंड जीरो बिकम्स टेन. सो नाउ वी विल सब्ट्रैक्ट दीज नंबर्स. टेन माइनस टू इज इक्वल टू एट. सो वी विल राइट हियर एट. 9 minus 4 is equal to 5. So we will write here 5. So the answer is 58 centimeters. The height of baby giraffe was 58 centimeters. Shorter than mummy giraffe. जो height थी baby giraffe की वो 58 centimeter shorter थी mummy giraffe से. Question number 4. Shalini bought curtains for her house. शालिनी है उसने कर्टेन्स खरीदे, बॉट यानी खरीदे फॉर हर हाउस अपने घर के लिए. शी बॉट 7 मीटर 25 सेंटीमीटर क्लोथ फॉर द डोर. उसने 7 मीटर और 25 सेंटीमीटर का क्लोथ खरीदा डोर के लिए एंड 2 मीटर 37 सेंटीमीटर फॉर द विंडो. और 2 मीटर 37 सेंटीमीटर विंडो के लिए खरीदा. How much क्लोथ did she buy in all? अब हमें देखना है टोटल उसने कितना क्लोथ खरीदा है डोर और विंडो के लिए. So we will write here length of क्लोथ for the door. डोर के लिए कितना खरीदा था 7 मीटर 25 सेंटीमीटर. So we will write here 7 मीटर 25 सेंटीमीटर. लेंथ ऑफ क्लोथ फॉर द विंडो. और विंडो के लिए कितना खरीदा था 2 मीटर 37 सेंटीमीटर. सो वी विल राइट हियर 2 मीटर 37 सेंटीमीटर. अब हम इनको ऐड करेंगे. सो 5 प्लस 7 इज इक्वल टू 12. सो यू राइट हियर 2 एंड कैरी ओवर 1 हियर. 1 प्लस 2 इज इक्वल टू 3. 3 प्लस 3 इज इक्वल टू 6. सो यू विल राइट हियर 6. नाउ यू विल ऐड इन द मीटर कॉलम. 7 प्लस 2 इज इक्वल टू 9. सो यू विल राइट हियर 9. So the total length of cloth she bought, यानी उसने total cloth कितना खरीदा 9 meter 62 centimeter. Now students, you have to write the same in your notebook.